चैनल नंदिता's वीडियो डायरी। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक खास होम रेमेडी के बारे में जो इस कोरोना टाइम में स्पेशली आपको और आपके परिवार वालों के बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो देखिए क्या होता है कि कई बार हम लोगों को मौसम के बदलते के कारण ही छींक आ जाती है या खांसी आ जाती है या फिर कोई भी कफ या कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है। इससे पहले कि कोई हमें टोके तो हमें पहले से ही अपने आप के लिए प्रिकॉशंस ले लेने चाहिए, और स्पेशली कोरोना के टाइम में तो ज़्यादातर, क्योंकि क्या होता है कि जरा सी छींक आती है तो हम लोगों को डर लग जाता है कि यार क्या हो गया हमें। तो उससे बचने के लिए अपने आप को फिट रखें, अपना ध्यान रखें, अपने परिवार वालों का ध्यान रखें। तो ये जो होम रेमेडी आज मैं आपको बता रही हूँ ये आपके लिए इस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो इसके लिए आपको जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आपके किचन में इजीली अवेलेबल होते हैं, उसके लिए आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। और कोरोना में तो वैसे भी आप जितना घर पे रहे उतना ही आपके लिए अच्छा है। आपको जब तक इमरजेंसी ना हो तब तक आप घर से बाहर ना निकलें। तो जो मैं आपको होम रेमेडी बता रही हूँ, जो भी आपको इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आपको घर में अवेलेबल है। जैसे कि सेंधा नमक है, अदरक है, काली मिर्च है, लौंग है, शहद है, हल्दी है, ये सब हम लोगों के घर में इजीली मिल जाते हैं। तो चलिए आज की शुरुआत करते हैं इस होम रेमेडी से। तो यहाँ पर मैंने अपने सारे इंग्रेडिएंट्स एक साथ रख लिए हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर है 1 चुटकी सेंधा नमक, 1 बड़ा टुकड़ा अदरक का, 1 चुटकी हल्दी, 20 काली मिर्च। तो यहाँ पर आप एक बात का ध्यान रखिएगा कि जितनी आपको काली मिर्च लेंगे उसकी हाफ क्वांटिटी हमेशा लौंग की रखेंगे। तो यहाँ पर मैं काली मिर्च और लौंग के साथ यूज़ कर रही हूँ दालचीनी भी, तो इसलिए मैं एक छोटा टुकड़ा लूँगी दालचीनी का और साथ में लौंग की क्वांटिटी हाफ से भी क्वार्टर कर दूँगी, 5 लौंग लूँगी। लौंग हमेशा फूल वाली लेनी है, बिना फूल की लौंग हम यूज़ नहीं करेंगे। और एक थोड़ा सा हम शहद लेंगे। तो बस अब आपको क्या करना है, अब हम बिना ऑयल और घी डाले काली मिर्च, लौंग और दालचीनी को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। बाकी की जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम उसको क्रश करने के बाद ऐड करेंगे। तो बस अब हम गैस ऑन करते हैं और अपना काली मिर्च, दालचीनी और लौंग को रोस्ट करेंगे। इन्हें जलाना नहीं है, बस हल्की आंच पर धीमा धीमा सेकना है। बस अब हमारी जो लौंग काली मिर्च है ये रोस्ट हो चुकी है लगभग। बस अब हम गैस करेंगे बंद और अब हम इसे अच्छे से क्रश कर लेंगे। ग्राइंडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसके लिए। अगर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है तब आप उसे मिक्सर का या ग्राइंडर का यूज़ कर सकते हैं, बट मेरी क्वांटिटी बहुत थोड़ी सी है तो मैं इसमें डाल करके अच्छे से क्रश कर लूँगी। और अब इसी गरम पैन में अब मैं रख दूंगी अदरक का टुकड़ा। इसमें गैस ऑन नहीं करनी, गैस बंद गैस पर ही जो पैन रखा हुआ है गरम पैन, उसमें अब हम अपना अदरक का टुकड़ा रख देंगे और तब तक हम इसे क्रश कर लेते हैं। बहुत आसानी से ये क्रश हो जाएगा। ये देखिए पाउडर बन चुका है। अब हम इस अदरक को लेकर के अच्छे से कद्दूकस करके इसका जूस निकाल लेंगे। ये देखिए अब मैं कद्दूकस कर रही हूँ। इस तरीके से अब हम कद्दूकस कर लेंगे। पूरा अदरक का जो भी टुकड़ा है पूरा कद्दूकस करेंगे। बस अब हम इसे छन्नी की हेल्प से इसका जूस निकाल लेंगे।
तो अब हम अपना हाफ टी स्पून क्रश किया हुआ पाउडर लेंगे और उसमें मिलाएंगे सेंधा नमक, हल्दी पाउडर जो एक एक चुटकी हमने क्वांटिटी ली हुई है। साथ में मिलाएंगे हम 1 चम्मच अदरक का रस और इसमें ऐड करेंगे हम 1 चम्मच शहद। अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो इसमें शहद की क्वांटिटी थोड़ी सी और बढ़ा भी सकते हैं। तो बस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाहे तो आप इसे पाउडर को बना करके भी रख सकते हैं और जब आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें अदरक का रस और शहद मिलाकर आप इसे ले सकते हैं। तो अब मैं आपको इस रेमेडी को लेने का तरीका भी बता देती हूँ कि आप ये रेमेडी दिन में 2 बार ले सकते हैं। सुबह आप नाश्ता करने से पहले लीजिए, लगभग आधा घंटा पहले, और इसी तरीके से जब आप रात को सोते समय आप ये रेमेडी ले सकते हैं। और एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब आप किसी बड़े पर्सन के लिए ये रेमेडी बना रहे हैं तो उसके लिए हाफ टी स्पून ये जो हमने क्रश किया हुआ पाउडर है वो यूज़ किया है, वो इनफ रहेगा। और अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो उसके लिए 1 चुटकी ये पाउडर इनफ रहेगा, क्योंकि जो लौंग, दालचीनी, काली मिर्च बहुत गर्म होते हैं और कई बार बच्चों को सूट नहीं करता, तो उनको लूज़ मोशन होने का भी डर रहता है। तो बस आप इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, तो ये आपको बहुत बेनिफिशियल रहेगी, आपकी जो सर्दी, खांसी, जुकाम से आपको छुटकारा दिलाएगी। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, होम रेमेडी अच्छी लगी हो और आप चाहते हो कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिले, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके आप बेनिफिट उठा सके, तो आप लोग इसे लाइक और शेयर करते जाइएगा। एंड प्लीज़ चैनल के सपोर्ट और मोटिवेशन के लिए सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन।